हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझाऊँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का P1 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का P1 5G से लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में ईयरफोन वर्किंग कर रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड आ रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है, तो कैसे ठीक करें? तो गैस यहाँ पर मैं इस फोन को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना। यहाँ पर पहली बार आए हो सब बात बोलना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन लोग की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, वन साइड ईयरफोन में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारा ईयरफोन है कनेक्ट डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम आ रही है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है ईयरफोन है सपोर्ट नहीं कर रहा है। किसी भाई का सवाल है कि भाई हम कॉलिंग करते हैं तो उस टाइम हमारा तरफ का साउंड है उस तरफ नहीं जाता ईयरफोन का, क्या करें? तो गाइस यहाँ पर आपको इस वीडियो को एंड तक पॉज करना है। यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका ईयरफोन प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गाइस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर। एंड एक सेटिंग में जाने से पहले एक चीज़ बता दूँ, किसी भाई का सवाल हो सकता है कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है तब से ईयरफोन प्रॉब्लम आ रहा है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, Realme के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को लीक करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे और ईयरफोन प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर ईयरफोन में अपडेट आने के बाद प्रॉब्लम आई है तो ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स हो जाएगा। देन एक कुछ चीज़ बोलना चाहूँगा, जैसे किसी भाई का सवाल था कि हमारे डिवाइस में हेडफोन जाकर कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है ईयरफोन का, तो आपको अपने एक फ्रेंड वगैरह का ईयरफोन लेना है, उसे आपको ट्राई करना है, वो भी कर रहा है तो आपका हेडफोन जो है वो खराब है, सर्विस सेंटर आप विजिट कर सकते हो। दूसरी बात, आपको जाना सेटिंग के अंदर, यहाँ पर आपको नीचे आना है, एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम एंड अपडेट का, इस पर आपको क्लिक करना है। नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, एक है जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, सबसे पहली बात आपका ईयरफोन है लगा होना चाहिए। ईयरफोन लगाने के बाद आपको चेक करना है कि आपका जो चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग है वो किस तरह पर, ठीक है, लेफ्ट है कि राइट है। यहाँ से आप ईयरफोन को साउंड, एक चीज़ ध्यान रखना, इस सेटिंग को करने से पहले ईयरफोन लगा होना चाहिए, वरना जो सेटिंग है वो स्पीकर पर वर्क करेगी, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। तो आपको इसे बीच बीच में कर देना डिफॉल्ट पे। अगर ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है तो आपको इसे एक बार राइट करने के बाद दोबारा से यहाँ पर बीच बीच में लगा देना है, ऑटोमेटिकली दोनों ईयरफोन साउंड है आने लगेंगे ईयरफोन में से, ठीक है। दूसरी बात, मोनो ऑडियो आपको चेक करना है ऑफ है कि ऑन है, एक बार ऑन जरूर कर देना इसे, अगर ऑन है पहले से ही तो ऑफ करके दोबारा से ऑन कर देना। ऑन रखना है आप मोनो ऑडियो को, ऑटोमेटिकली आपका ईयरफोन में साउंड आने रहेगा प्रॉपर तरीके से, अगर नहीं आ रहा है तो देन यहाँ पर आपको करना है बैक। तो गाइस यहाँ पर इतनी कुछ सेटिंग। एक और एडवाइस देना चाहूँगा, कभी कभी Realme के डिवाइस में हर ईयरफोन है वर्क नहीं करता, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो लोकल मार्केट में जाएं, अपने मोबाइल को लेके और साथ में ही वहीं पे ईयरफोन कनेक्ट करके देखें, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। प्रॉपर तरीके से एक सस्ता वाला ईयरफोन आपको परचेस करना है मार्केट में से, वही ईयरफोन वर्क कर जाएगा, ठीक है। कभी कभी ईयरफोन वर्क नहीं करता Realme के डिवाइस में, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। थैंक यू सो मच, आज की वीडियो में बस इतना है।